भाइयों, नमस्कार भाइयों, सचिन नैन यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज की वीडियो है भाइयों महिंद्रा 555 अर्जुन अल्ट्रा वन। इसमें दिखाऊंगा आपको कंपनी ने क्या क्या बदला तो कुछ है नहीं, बाकी आपको देखो ये अभी लिया था हमने पहले सोमवार को। ये इसमें एक डीजल फिल्टर कर दिया, इसका पावर स्टीयरिंग देखो, कोई भी चेंज नहीं है कंपनी की तरफ से। एक पावर स्टीयरिंग चेंज करेगा बस। यो भाइयों 14 घंटे चले अभी तक। देखो 14 घंटे चले आया। इसमें हमने भाइयों अगले टायर तो गिरवाए BKT के 90 के, जो इसमें 750/16 के आवे। इसमें 916 के गिरवाए भाइयों। वो 90 मॉडल है, ये 916 के टायर है भाइयों। और पिछले इसमें कंपनी 14 के टायर देती है। ये टायर हमने इसमें 16 के गिरवाए लेते के साथ ही। क्यों कंपनी 14 के इसलिए देश में कि 605 बेचना उन्हें 16 के टायरों में। तो भाइयों इस पर लगवाया। देखो ये हमारे पास पहले ही रखा था पहले अर्जुन का। और ये पाइप इसमें ऊपर कर दिए, मोड़ दिए। एक पाइप इसमें वापसी का आया करे था, वो हटा दिया कंपनी ने। और नीचे इसके भाइयों शिकंजा लगवाया, जिससे टूब की मजबूती बनी रहे, दोनों की बैलेंस रहे, टूब दाब ना पड़े। ये 16 के टायर गिरवाए भाई। इसमें हमारा के पहले भी हमारा के थे इसमें, पर वे 14 के थे तो हमने 14 के कटवा दिए। इसका भाइयों हाइड्रोलिक फिल्टर, ये इंजन ऑयल फिल्टर देखो। कोई खास बदलाव तो इसमें है नहीं कंपनी की तरफ से। ये इस पर भाइयों हमने बम्पर लगाया। ये भी हमारे पास 10 मॉडल अर्जुन लिया था जब ही गई है। उसके बाद ये 4 ट्रैक्टर का बदली और लिया, ये चौथा ट्रैक्टर है भाइयों। अब इसका लंबर आया इस पर देखो, देख के बताइए भाइयों बम्पर कैसा लग रहा है। प्लेट का बम्पर है सारे में, कहीं भी चैनल का एंगल का कोई वो नहीं है। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। नमस्कार भाई।